दोस्तों ये देखें कि ये जो है ना, इससे मैं ना आया हूँ इधर चक्की पे आया हूँ, जो दाने और जो है ना रुई वगैरह पीसने के लिए जो गांव में जो कल्चर है, ठीक है, उस हिसाब से। तो ये बहुत ही पुराना तकरीबन 1995 1990 का जो है ना ये सेटअप लगा हुआ है, ठीक है। ये पंप के ज़रिए जो है ना वो करते हैं, आपको दिखाते हैं कि कैसे जो है ना वो चक्की जो है ना दाना पीसती है और कैसे जो है ना वो आटा बनता है, और बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। आएँगे ये गाइस देख सकते हैं कि ये डीजल पे जो है ना वो चलता है। इस टाइम जो है ना वो दाने जो है ना वो पीछे जा रहे हैं, ठीक है। और इसमें जो है ना बिजली वगैरह का जो है ना वो खर्चा नहीं होता, इलेक्ट्रिक पे नहीं चलती ये, देख सकते हैं। जी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये। ये देखिए जी, ये सेटअप लगा हुआ है, बहुत ही पुराना। ये इस टाइम हमारे गांव में जो है ना तकरीबन 2001-2 से जो है ना ये चक्की का सेटअप है। ये देखिए कैसे जो है ना वो चलता सफाई हो रही है। अभी जो है ये उसमें डालना है, आगे ये डालेंगे भाई। ये भाई सेटअप चला रहे हैं, बहुत ही यूनिक और बहुत ही पुराना तरीका है ये। देख सकते हैं कि उधर से जो है ना वो पानी भी निकलता है, जो मशीन लगी हुई है उधर से, उसका गर्म पानी।
सही करने के बाद जो है ना ये दाने जो है ना वो उन्होंने उठा लिए हैं, उनको तोले हैं।